हेलो गाइस, वेलकम टू द मिनी ब्लॉग ऑफ लाइफ ऑफ अ कैबिन क्रू। सो रात को बहुत थक के वापस आने के बाद सुबह मुझे फ़िश खाने का मन कर रहा था, तो चाय बना के मैं बनाने चली गई फ़िश। बीइंग अ बंगाली, इट हैज़ ऑलवेज बीन सो क्लोज टू माई हार्ट। मैं सारा टाइप का फ़िश खाने में इतना अच्छा फील करती हूँ। आप भी कमेंट्स में बताना कि आपको कौन से टाइप का फ़िश पसंद है, क्या आपने कभी फ़िश ट्राई किया है या नहीं। आज सुबह फ्लाइट से आने के बाद लकीली आज कोई और फ्लाइट नहीं था, तो आई फेल्ट लाइक गिविंग सम टाइम टू माई सेल्फ। और आई फील कुकिंग इज़ थेरेपी टू मी एंड टू माई लाइफ। ड्यू टू हेक्टिक स्केड्यूल इट रियली बिकम्स डिफ़िकल्ट कि आप घर में एवरीडे खाना बना के खाओ। तो जब भी मौका मिलता है मैं घर में खाना बनाने की कोशिश करती हूँ एंड आई एम अ सेल्फ मेड कुक। तो मैंने खुद से बाहर रह के खाना बनाना सीखा है और now I can proudly say I love cooking and follow me for more videos. Thank you. Bye.